बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद इशफाक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल विलेज फ्रेंड्स। आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। तो फ्रेंड्स, मैं बाहर आया हूं, ये देख सकते हैं आज बहुत तेज़ हवा चल रही है। ये आप देख सकते हैं, बहुत प्यारा मौसम बना हुआ है हमारे गांव में। ये चावल की जो है फसल है, जिसको इंग्लिश में जो है ना वो राइस कहते हैं। ये देख सकते हैं, बहुत तेज़ हवा चल रही है आज। ये हमारा गांव है जो आप देख रहे हैं। ये गांव के बाहर आया हूँ मैं, तो आज आपको अपने गांव की सैर करवाता हूँ। वीडियो तो पाने नहीं रही। ये आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत जो मंज़र नज़र आ रहा है। ये यहाँ पर जो है ना फसल जो है ना बोई हुई है। आपको कैमरा नज़दीक आके दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, ये आप देख रहे हैं, ये फसल है, इसको हम हल्दी कहते हैं। तो ये आप देख रहे हैं, जब इसके पत्ते जो सूख जाते हैं ना, तो फिर इनके पत्तों को जो है वो काट लिया जाता है, और उसके बाद जो है ना वो औज़ारों की मदद से जो है ना, हथियारों की मदद से इसको जो है ना फिर निकाल लिया जाता है। और उसके बाद जो है ना, ये आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी, ये फिर ऐसी जो है ना वो हल्दी इसको कहते हैं, ये आपको नज़र आ रही होगी स्क्रीन में। तो ये जो गांव में रहते हैं वो तो इसको समझ सकते हैं कि ये कैसी होती है। और उसके बाद जो है ना, इसको फिर जो अगर शहरों में हो तो फिर वो फैक्ट्रियों वगैरह में जो है ना इसको पिसवा लेते हैं। हमारे गांव में तो वो चक्की है, जो वहाँ पर हम इसको पिसवा लेते हैं, जो खानों में जो डाली जाती है। ये आप देख सकते हैं कितनी जगह पे लगी हुई है ये हल्दी। ये आप देख भी रहे होंगे कि जब ये हम पिसवा लेते हैं तो ये कैसी नज़र आती है, ये आप देख रहे होंगे। तो ये फिर जो है ना वो अब जो है ना खानों में, यानी कि कोई भी जो खाना पकाना होता है तो उसमें जो है ना डालते हैं, इसका रंगत बहुत प्यारी बन जाती है। तो ये देख रहे हैं आप कितनी ज़्यादा लगी हुई है और कितनी प्यारी लग रही है। ये आज हवा काफ़ी तेज़ है, ये देख रहे हैं आप। एक हाड़ हमें ना पटांग ये देख सकते हैं हम अपने गांव के कितना बाहर आ गए हैं। वो हमारा गांव नज़र आ रहा है। तो ये देखें, वहाँ पर फिर लगी हुई है वो, साथ ही ये भी हल्दी लगी हुई है। यहाँ पर काफ़ी लोग भी बोते हैं इसको। तो ये आप देख रहे हैं, एक बुज़ुर्ग ने जो है ना ये पट्टे जो है ना काटे हुए हैं। तो ये आपको जो है ना वो नज़र आ रहे हैं, ये चारा है। ये जो है ना वो हम जानवरों को डालते हैं। तो ये बुज़ुर्ग ने ना अपने जानवरों के लिए जो है ना यहाँ से काटे हुए हैं, ये देख रहे हैं आप। तो ये जो है ना वो जो हम आपको पहले बता रहे थे ना कि ये राइस की जो है फसल है, तो अब ये इसको काट लिया गया है। इसको काटने के बाद जो है ना वो ये देख रहे हैं आप, इसकी जो है ना वो गरड़ियाँ बांध दी गई हैं। इसको पहले झाड़ते हैं, यानी कि हम इसको पंजाबी में जोना कहते हैं, जो ये उर्दू में चावल कहते हैं और इंग्लिश में जो है राइस कहते हैं।
तो हम आपको यहाँ दिखाते हैं कि इसको कहाँ झाड़ते हैं। ये मशीनरी की मदद से भी जो है ना वो कई लोग कटवा लेते हैं, लेकिन गांव में ज़्यादातर जो है ना वो ऐसा झाड़ते हैं क्योंकि ये काम आ जाती है, ये जानवरों के लिए काम आ जाती है। तो ये आप देख रहे हैं, तो ये देखें यहाँ पर इसको झाड़ते हैं, ये बनाई हुई है, ये देखें। तो ये देखिए मेरा फ्रेंड जो झाड़ने लगा है, ये पहले जड़ी हुई है, ये ऐसे प्रैक्टिस करने लगा है, ऐसे झाड़ते हैं इसको। ये देखें, ये ऐसे झाड़ते हैं यहाँ पर इसको। तो ये सारी झड़ी हुई है, ये देखिए ये सारी झड़ी हुई है। इसकी जो है ना काफ़ी जो है ना बड़ी गलियाँ बनी हुई हैं, ये आप देख रहे हैं। अब हम आपको जहाँ पर आलू जो होते हैं बीजे जाते हैं वहाँ हम आपको वो बताते हैं, दिखाते हैं। तो आप ये देख रहे हैं, ये खेलें बनी हुई हैं। ये जो आलू होते हैं ना, आलू, ये उसकी फसल जो है ना वो बोने जा रही है। इसके लिए खेलें बनाई हुई हैं। यहाँ पर जो है ना वो आलू बीजे जाते हैं, ये आलूओं के लिए है। ये देखने कितनी प्यारी खेलें बनी हुई हैं, ये आपको दिखा भी देता हूँ मैं ये कैसे बनाई हुई हैं। ये आप देख रहे हैं, ये ट्रैक्टर की मदद से जो है ना आलू बीजे जा रहे हैं। ये देखें, ये आलू घेर रहे हैं इसमें। तो ये कमाद की फसल है जिसको गन्ना कहते हैं। इसकी रो भी बनती है, इससे जो है ना वो गुड़ भी तैयार होता है। मीठा जो तैयार होता है ना वो इस फसल से तैयार होता है। ये आप देख रहे हैं कितनी लंबी है, ये बहुत ही लंबी जो है ना वो फसल हो जाती है। ये आप देख रहे हैं, ये काफ़ी ऊंची हो जाती है। दो इंसान एक के ऊपर भी खड़े होना तो फिर भी ये ना ये लंबी हो जाती है, इतनी बड़ी फसल हो जाती है। तो इससे जो है ना वो ज़्यादातर आपने देखा होगा वो रो बनती है ना, वो रो भी इससे बनती है। ये पत्थर वगैरह जो है ना वो इसको ऊपर से उतार लेते हैं, और जो वो बाकी जो है ना वो गन्ना बच जाता है, तो उससे जो है ना रो बनती है। गुड़ वगैरह भी उससे बनता है। ये भी हमारे गांव में बहुत ज़्यादा फसल जो है ना वो बीजी जाती है। ये अब हम फिर हल्दी के पास आ गए। ये देखें कितनी ज़्यादा बीजी हुई है लोगों ने। फ्रेंड्स, आज की वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो उसको लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट में ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ। अल्लाह हाफिज़।